देखिए, सर्दी जुकाम होता है तब, या ऐसे भी शाम के जब हम सोने जाते हैं या कुछ धूप से आए तो पूरा गला ये सब जाम हो जाता है हमारा। ये जाम हो जाएगा, फिर कान में खारिश होना शुरू हो जाएगा, नाक में खारिश होना शुरू हो जाएगा, यानी ENT तीनों कनेक्शन एक है और तीनों में हमारी दिक्कत होना शुरू हो जाती है। तो इसके लिए हम ये देखें, नवरत्न तेल है, आप लोग देख लीजिए, ये हर जगह मिलता है, कमेस्ट की दुकान पे भी मिल जाएगा। इसको हम लाए हैं और हर रोज़ करते हैं यूज। तो इस टिप की मदद से इस तरह से लेके इसको हम सोने से 5 मिनट पहले इस तरह से घुमाना है, इस तरह से। और इसको हम थोड़ा कान में भी, थोड़े ही देर में आपको छींक आना शुरू हो जाएगा और जितना ये सब फंसा है ना बैगन वो निकलना शुरू हो जाएगा।